हेलो एवरीवन सो आज मैं फोर लाइनर सुनाना चाहूँगी छोटी कविताओं से शुरुआत करेंगे तुम्हारी तारीफियों में मिनट घंटे दिन और साल क्या देखें तुम्हारी तारीफियों में मिनट घंटे दिन और साल क्या देखें जो तुमसे मिल लिया हो एक बार वो अपना हाल क्या देखें जो तुमसे मिल लिया हो एक बार वो अपना हाल क्या देखें तुम यादों की वो पुरानी डायरी ले आना तुम यादों की वो पुरानी डायरी ले आना मैं हाल ही में लिखी कुछ शायरी ले आऊँगी तुम यादों की वो पुरानी डायरी ले आना मैं हाल ही में लिखी कुछ शायरी ले आऊँगी चलेंगे किसी गुमनाम जगह पे जहाँ हमारे नाम कोई ना जानता हो चलेंगे किसी गुमनाम जगह पे जहां हमारे नाम कोई ना जानता हो तुम बताना मुझे मेरी खामियां तुम बताना मुझे मेरी खामियां मैं तुम्हारी खूबियां गिनाऊंगी तुम यादों की वो पुरानी डायरी ले आना मैं हाल ही में लिखी कुछ शायरी ले आऊंगी तो जिनसे आप प्यार करते हैं आप जब उनको देखते हैं तो आपको कैसा महसूस होता है ये उसको लेकर है और ये सबके साथ हुआ होगा एक तीस सी उठती है तुम्हें देखते ही एक तीस सी उठती है तुम्हें देखते ही बोलो क्या जान ले लोगे एक तीस सी उठती है तुम्हें देखते ही बोलो क्या जान ले लोगे ताम्र करेंगे इşक, मुकामे, इश्क मुकाम मोहब्बत तक ताउ्र करेंगे इश्क मुकाम मोहब्बत तक बोलो ये एहसान ले लोगे एक तीस सी उठती है तुम्हें देखते ही बोलो क्या जान ले लोगे आदतन वो नहीं आया आदतन वो नहीं आया आदतन उसका इंतजार हुआ दूरीण दूरीण। आदतन वो नहीं आया आदतन उसका इंतजार हुआ फरेब थी सारी बातें फरेब थी सारी बातें आदतन एतबार हुआ, दूरी हुआ। मशगूल रहा खुद ही खुद में खूब मशगूल रहा खुद ही खुद में खूब आदतन दिल बेजार हुआ आदतन वो नहीं आया आदतन उसका इंतजार हुआ जो था आज ही था जब हम किसी से बिछड़ रहे हैं तो हम कैसा महसूस करते हैं जो था आज ही था अब हमारा साथ बाकी है नहीं जो था आज ही था अब हमारा साथ बाकी है नहीं वो जिससे मिलेगा ठीक ही होगा वो जिससे मिलेगा ठीक ही होगा परखने को रात बाकी है नहीं जाने से तुम्हारे ये मालूम हुआ जाने से तुम्हारे ये मालूम हुआ हम मैं हमारी सी बात बाकी है नहीं वो जिससे मिलेगा ठीक ही होगा परखने को रात बाकी है नहीं अब जैसे कि बहुत सारे लोगों ने आजकल की लव पे बात करी कि क्या है क्या वो हम जो अभी हमारी जनरेशन है वो क्या चाहती है हम हर चीज़ इंस्टेंट चाहते हैं कि अभी बस अभी अभी हो जाए मुझे तुम चाहिए हो मुझे तुम चाहिए हो ऐसे तो नौ सीखिए करते हैं जो प्यार में नए नए आए हैं नया नया सीखने वाले हैं मुझे तुम चाहिए हो ऐसे तो नौ सीखिए करते हैं मुझे तुम चाहिए हो ऐसे तो नौ सीखिए करते हैं मेरे लिए यही गनीमत है कि हम एक आसमा के नीचे रहते हैं मेरे लिए यही गनीमत है कि हम एक आसमा के नीचे रहते हैं मुझे तुम चाहिए हो ऐसे तो नौ सीखिए करते हैं कभी कभी कुछ नहीं कुछ नहीं से ज्यादा होता है वो बोलते हैं ना कि क्या हुआ कुछ नहीं कुछ नहीं कभी कभी कुछ नहीं कुछ नहीं से ज्यादा होता है माना पूरे से कम है मगर आधे से ज्यादा होता है wow, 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 wow. कभी कभी कुछ नहीं कुछ नहीं से ज्यादा होता है जैसे मेरी भावनाएं हैं कुछ नहीं जैसे मेरी कल्पनाएं हैं कुछ नहीं जैसे मेरी भावनाएं हैं कुछ नहीं मेरी कल्पनाएं हैं कुछ नहीं जैसे मेरे जज्बात और अल्फाज जैसे मेरे जज्बात और अल्फाज दोनों हैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कभी कभी कुछ नहीं कुछ नहीं से ज्यादा होता है माना पूरे से कम है मगर आधे से ज्यादा होता है तो अब जो ये एकदम बहुत छोटी सी पोएम है बहुत आग, जो लिखने वाले हैं वो ये जानते हैं कि कभी कभी हम ऐसी कविताएं लिखते हैं जिनसे सच में हमारा कोई लेना देना नहीं है जैसे मैंने लिखी थी कि वो मुझे आ, रास्ते में ही मिला था ऐसे करके तो बहुत सारी कविताएं तो लोग पूछते भी है कि क्या इनसे आपका बहुत बार मतलब भी होता है लेकिन बहुत बार हम ऐसा भी कुछ लिखते हैं जिससे हमारा पर्सनल कुछ ऐसा लेना देना नहीं है तो लेकिन ये बहुत ही असली जो ए, उस समय जो हुआ होगा बस मैंने वो ऐसे शब्दों में लिख दिया है तो ये बहुत ही असली कविता है जिसको मैं पढ़ूंगी कॉलेज से आते वक्त एक बस में मिला था वो मुझे कॉलेज से आते वक्त एक बस में मिला था वो मुझे बहुत हंस रहा था शायद अपने साथियों से कोई मजाक की बात कर रहा हो बहुत हंस रहा था शायद अपने साथियों से कोई मजाक की बात कर रहा हो जिंदगी से भरा हुआ था वो जिंदगी से भरा हुआ था वो जिंदगी की तलाश में थी मैं कभी आपकी जिंदगी में ऐसे फेज आते हैं कि आप बहुत बहुत खाली होते हो बहुत खाली होते हो तो अचानक से कुछ आपको दिखता है कि हाँ ऐसे इंसान भी हो सकते हैं जिंदगी से भरा हुआ था वो जिंदगी की तलाश में थी मैं जब मैंने उसे देखा लगा उसकी आँखें एक उम्र भर का कोई वादा कर रही हूँ जब मैंने उसे देखा लगा उसकी आँखें एक उम्र भर का कोई वादा कर रही हूँ पहली नजर का प्यार बड़ी बेतुकी सी बात है पहली नजर का प्यार बड़ी बेतुकी सी बात है हाँ मुझे हो गया था तुमसे हाँ मुझे हो गया था तुमसे तो ये मैंने हाल फिलहाल ही एक कविता लिखी है तो कि जब हम घर से बाहर आते हैं हम बहुत सारी चीज़ें सोचते हैं कि हम ऐसा भी कर लेंगे हम वैसा भी कर लेंगे और जब वो चीज़ें नहीं हो पाती हैं तो आप कैसा महसूस करते हो ये उन लोगों के लिए है जो शायद बहुत जिनको शायद अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें चाहिए शायद उन लोगों के ऊपर ये बहुत सूट करता है सो तो एक बहुत लंबे टाइम घर में रहने के बाद चौबीस पच्चीस साल बाद आप घर से बाहर निकलते हो तो आप कैसा महसूस करते हो हम घर से बाहर आ गए हैं अगली लाइन पे गौर फरमाइएगा हम घर से बाहर आ गए हैं घर हमसे बाहर नहीं आ रहा है हम घर से बाहर आ गए हैं घर हमसे बाहर नहीं आ रहा है उसने कहा था वो भी बाहर ही रहता है जब आप घर से बाहर निकलते हैं ना तो इतने सारे लोग अरे उसके उसके भाई भी रहते हैं वो मामा का बेटा भी रहता है ये भी रहता है बहुत सारे लोगों को कि हो जाएगा सब हो जाएगा हम घर से बाहर आ गए हैं घर हमसे बाहर नहीं आ रहा है उसने कहा था वो भी बाहर ही रहता है बस उसको पता याद नहीं आ रहा है किसी से नहीं मिलते हैं हम जब बाहर आ जाते हैं, नहीं किसी से मिलना नहीं हो पाता है घर के आंगन को छोड़ फ्लैट के कमरे में बंद हो गए हैं घर के आंगन को छोड़ फ्लैट के कमरे में बंद हो गए हैं हम दस से पांच की इस जिंदगी से तंग हो गए हैं हम से से की इस जिंदगी तंग हो गए हैं अब आईने में जो आदमी है उसको हम पहचानते नहीं हैं अब आईने में जो आदमी है उसको हम पहचानते नहीं हैं वो कौन है कहां से आया है कुछ भी जानते नहीं है क्योंकि जब आप बाहर आते हो आप इतना सब कुछ सोच के आते हो लेकिन जब आप देख रहे हो कि आप एक कंफर्ट जोन की जिंदगी जी रहे हो कि सुबह जा रहे हो शाम को आ रहे हो तो जब आप खुद को भी देखते हो ना तो आप ये महसूस करते हो कि मैं ये नहीं आई थी या जो मैं कर रही हूँ मैं इतना ये नहीं सोच के आई थी मुझे कुछ और भी करना था तो अब जो आई आईने मैं आदमी है उसको हम पहचानते नहीं हैं वो कौन है कहाँ से आया है कुछ भी जानते नहीं हैं छोटे शहर की आंखों के सपने सब चूर हो गए हैं छोटे शहर की आंखों के सब सपने चूर हो गए हैं जिंदगी जीना मजबूरी हो जैसे जिंदगी जीना कोई मजबूरी हो जैसे जीते जीते मजबूर हो गए हैं जीते आ जीते मजबूर हो गए हैं हम घर से बाहर आ गए हैं घर हमसे बाहर नहीं आ रहा है बहुत छोटी छोटी सी कविताएं हैं ये सारी शराब और सिगरेट ट्राई करने के बाद सारी शराब और सिगरेट ट्राई करने के बाद मैंने पाया कि किताबों सा नशा मिला नहीं है सारी शराब और सिगरेट ट्राई करने के बाद मैंने पाया कि किताबों सा नशा मिला नहीं है वो खुद से गया है उसके जाने का मुझे कोई गिला नहीं है वो खुद से गया है उसके जाने का मुझे कोई गिला नहीं है वो वापस आए तो सलामत हैं जो ना आए तो कयामत है वो वापस आए तो सलामत हैं और ना आए तो क़यामत है जी हुजूरी भी कर ही लेंगे जी हुजूरी भी कर ही लेंगे वो एक दफ़ा मुड़कर देखे तो जी हुजूरी भी कर ही लेंगे वो एक दफा मुड़कर देखे तो जो मेरे लिखे का मजाक बनाते हैं जो मेरे लिखे का मजाक बनाते हैं वो एक दफा पढ़कर देखे तो वो एक दफा पढ़कर देखे तो सो एक और फोर लाइनर है ये कविताएं हैं जो कभी कविताएं नहीं बन पाई तो ये हमेशा फोर लाइनर से रह गए हैं इश्क का कैसा ये मलाल रह गया है इश्क का कैसा ये मलाल रह गया है साथ होते तुम काश ये ख्याल रह गया है साथ होते तुम काश ये ख्याल रह गया है दफ्तर से आते वक्त फिर उसकी शर्ट पर किसी का बाल रह गया है <laughs> दफ्तर से आते वक्त फिर उसकी शर्ट पर किसी का बाल रह गया है मैं जैसी थी वैसा ही मेरा हाल रह गया है इश्क का कैसा ये मलाल रह गया है साथ होते तुम सिर्फ ये ख्याल रह गया वाँ, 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 वाँ। वाँ. है सो तो ये मेरी एक अंतिम कविता है जिसको मैं पढ़ना चाहूंगी कि अगर किसी को लगता है कि वो कि अगर मैं अगर मुझे मारना चाहते हो आप तो आपको क्या क्या चीजें करनी पड़ेंगी तो फिर आपको मुझे मारने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी मुझे मारने से पहले जरूरी है उन सभी ख्वाबों को मार देना जो रोज देखे हैं इन आंखों ने जरूरी है मार देना उस हसी को जो खिलखिला के हंसी गई हो जरूरी है मार देना कुछ गजलों शायरियों और कुछ चुनिंदा कविताओं को भी मारना जरूरी है सभी सिद्धांतों को जिन पर ये जिंदगी गुजार दी मैंने मार देना मेरी डायरी और चाय के कप को भी जो डायरी और कप होते हुए भी उससे कई ज़्यादा मायने के रहे हैं मार देना कुछ जरूरी किताबों को जो आपको मेरी अलमीरा में मिल जाएंगी मार देना कुछ ज़रूरी किताबों को जो आपको मेरी अलमीरा में मिल जाएंगी और जब ये सब जरूरी चीज़ें होने के बाद आप आओगे और जब आप ये सब जरूरी चीज़ें होने के बाद आप आओगे तो मरा हुआ ही तो पाओगे मुझे तो मरा हुआ ही तो पाओगे मुझे आभार आभार शुक्रिया बहुत बहुत